हेलो दोस्तों, जय एम इलेक्ट्रिकल चैनल में आपका स्वागत है। एक हैंड ग्राइंडर रिपेयर होने के लिए आया है, जो कि इसका बेयरिंग जाम है, घूम नहीं रहा है, काफ़ी ज़्यादा इसमें साउंड आ रहा है। तो अभी इसको खोलते हैं। पहले यहाँ से एक स्क्रू ओपन कर लेंगे। बैक साइड में एक स्क्रू है, इसको ओपन कर लेना है। मॉडल है 600 AB 600 मॉडल है। इसको अभी स्क्रू पीछे से ओपन कर लेते हैं। यहाँ से ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद में इसको कार्बन को पहले ऊपर कर लेना है, कार्बन होल्डर को। ये मेरा आगे वाला बेयरिंग जाम नहीं है, ये आर्मेचर का बेयरिंग जाम है, इसलिए पहले इसको खोलेंगे। यहाँ से 4 स्क्रू है, चारों स्क्रू को ओपन कर लेंगे। इसके बाद में ये बाहर आ जाएगा गियर बॉक्स। चारों स्क्रू ओपन कर लिए हैं। अब इसको यहाँ से खींचना है, ये बाहर आ जाएगा बस इस तरह से। आर्मेचर बाहर आ गया साथ में। और ये बेयरिंग टूटा है, देखिए यहाँ पे सब इसका बॉल बेयरिंग जो बाहर आ गया कुछ इस तरह से। और ये बेयरिंग पीछे वाला टूटा है, आगे वाला सही है। इसका जो पीछे का जो बेयरिंग का कलर है, इसमें अंदर टूट गया है, फंसा हुआ है। इसको यहाँ से बाहर निकाल लेंगे पेचकस की मदद से। देखो यहाँ पे एक, देखिए दोस्तों, यहाँ पे फंसा हुआ है बेयरिंग टूट के कलर। इसको निकाल लेंगे। इसके बाद में यहाँ से इसको भी निकाल लेना है, बेयरिंग पूरा टूट गया है। अब इसको बाहर कर लेते हैं, इसके बाद बेयरिंग इसको निकाल लेंगे। यहाँ से टेस्टर की मदद से इसको कलर को बाहर निकाल लेंगे बेयरिंग का। इस तरह से बाहर आ गया। अब इसको निकाल लेना है कूलर की मदद से। दोस्तों, इसमें काफ़ी ज़्यादा गैप है, तो आगे वाले बेयरिंग, फ्रंट वाला बेयरिंग भी इसमें चेंज कर देंगे। दोनों बेयरिंग कुछ इस तरह से बाहर निकाल लेना है। यहाँ भी इसको भी बाहर करेंगे कुछ इस तरह से। कलर बेयरिंग को यहाँ पर पकड़ के मारेंगे, निकल जाएगा बाहर इस तरह से। दोस्तों, ये बेयरिंग निकल गया है हमारा बैक साइड वाला। अब फ्रंट वाला बेयरिंग को ओपन करेंगे। यहाँ से एक नट लगा हुआ है, इसको नट को पहले खोल लेना है। 10 नंबर का नट है, इस तरह से खोल लेना है। खोलने के बाद में ये गियर है, गियर निकल जाएगा। और बेयरिंग थोड़ा टाइट है, पेचकस से मदद से थोड़ा देखते हैं, निकल जाएगा। थोड़ा चोट लगाएंगे उल्टा करके ऐसे, और थोड़ा मारेंगे चोट। तो ये बेयरिंग निकल गया हमारा कुछ इस तरह से। बेयरिंग बाहर आ जाएगा। और ये फैन कवर है, थोड़ा डस्ट इसमें निकल रहा है। यहाँ पे बेयरिंग कुछ इस तरह से साफ़ कर लेंगे। इसको साफ़ करने के बाद में इसको लगा लेना है। और ये हमारा रहेगा बाहर साइड में रहेगा, इसको ऐसे लगा लेना है। फिर बेयरिंग जो है 608 है फ्रंट वाला, इसको बेयरिंग को पहले इसमें लगा लेना है एक बूश की मदद से। इस तरह से लग गया। अब इसको गियर लगा लेना है। गियर लगाने के बाद 10 नंबर जो नट खुला था उसको टाइट कर लेंगे। 607 बैक साइड में बेयरिंग कुछ इस तरह से।
इसको ठोक लेंगे। ये मेरा दोनों साइड का बेरिंग लगकर कंप्लीट हो चुका है। और पीछे साइड हाउसिंग में एक रबड़ लगा होगा, उसको निकाल लेना है यहाँ से। रबड़ लगा, इसको पीछे वाला बेरिंग वैसे लगा लेना है। पीछे लगेगा बैक साइड में रबड़, और कुछ इस तरह से बॉडी में यहाँ पे डाल देना है आर्मेचर को। कुछ इस तरह से बैठ जाएगा। कंप्लीट है। एक घुमाने के बाद में घूम रहा है। अब इसको फ्रंट का जो गियर है, अब गियर को यहाँ से टाइट कर लेना है, आगे से लगा लेना है और हल्का चोट मारना है, ज़्यादा जोर से नहीं मारना है। और बैठकर कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पे चारों स्क्रू जो खोले थे, यहाँ पे टाइट कर लेना है चारों स्क्रू को। चारों स्क्रू कस लिए हैं, चारों स्क्रू टाइट कर लिए। मेरा ओके हो गया है, एकदम फ्री घूम रहा है अभी। इस तरह से अभी कार्बन होल्डर स्प्रिंग को ऐसे नीचे लगा लेना है, और कार्बन हमारा इसमें नीचे लगा हुआ है। अभी यहाँ से कार्बन लगा हुआ है अंदर होल्डर में, कुछ इस तरह से दोस्तों। अब इसको स्प्रिंग को ऊपर किए थे, इसको अंदर कर लेना है। अभी हमारा रेडी हो चुका है। अब इसको बैक कवर को पीछे वाले को कस लेंगे। अब यहाँ से स्क्रू इस साइड है, तो यहाँ देखेंगे वायर केबल के बगल में इस साइड स्क्रू लगेगा ऐसे, कुछ इस तरह से यहाँ पे। अभी बैठ गया पीछे का बैक कवर। अब इसको स्क्रू कस लेना है, बैक में जो था खोले थे। कुछ इस तरह से कंप्लीट हो गया। आगे इसको चालू करके देखेंगे। कुछ इस तरह से बनकर कंप्लीट हो गया है, ओके हो गया। जय हिंद दोस्तों। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर करें।